एक गेमिंग चैनल तो बना लिया, अब उस पे वीडियोस अपलोड किए जा रहे हो बट रिजल्ट क्या मिला? वही 5-10 व्यू। नहीं नाराज मत 100-200 भी आ जाते हैं, बट एक बात बताओ, उसके बाद व्यूज क्यों नहीं आते? बताओ। चलो मैं बताता हूँ। बिकॉज गेमिंग चैनल का कंपटीशन बहुत हाई है भाई। और अगर बात करें पॉपुलेशन की, 2023 में ये 3.22 बिलियन थी और फिर 2024 में 3.32 बिलियन हो गई। भाई ये पॉपुलेशन बढ़ती ही जा रही है। गेमिंग चैनल भरे पड़े हैं यूट्यूब पर, लाइक टोटल गेमिंग, लाइव इंसान, पायल गेमिंग, बीस्ट गेमिंग। और भाई ये तो हो गए बड़े यूट्यूबर। अब बारी है छोटे यूट्यूबरों की। मतलब किसी के 5 मिलियन है, किसी के 1 मिलियन है, किसी के 50,000 है। और अब तुम सोच रहे हो कि गेम खेलेंगे, रिकॉर्डिंग करेंगे और एडिट करके यूट्यूब पर अपलोड कर देंगे और फिर वीडियो वायरल होगा, हमारा भी नाम होगा, पैसा होगा। तो यू आर रॉन्ग। तो क्या भाई हम गेमिंग चैनल ना बना? मेरा इंटरेस्ट गेमिंग में ही है। हाँ भाई मुझे पता है गेमिंग पसंद है तुम्हें, और मैं कुछ गेमिंग से ही रिलेटेड चैनल आइडियाज भी बताने वाला हूँ जो कि काफी ज्यादा ट्रेंड में है। बट देखो 100 में से 99 लोग गेम्स खेलना रेफर करते हैं। बस ओनली गेम्स खेलते जाओ, कमेंट ही करते जाओ, थोड़ा मीम्स वगैरह ऐड कर दो और अपलोड कर दो। ये सबसे आसान तरीका है। हर कोई बंदा यही कर रहा है, तो ऑडियंस भी तो सबको नहीं देखने वाली, वो किसी एक को ही देखेगी जो कुछ यूनिक कर रहा है। और अगर आप कुछ यूनिक कर सकते हो तो फिर शायद आप इस फील्ड में कुछ उखाड़ पाओ, वरना गेमिंग चैनल में ग्रो कर पाना इट्स सो इम्पॉसिबल। तो सवाल फिर से यही आता है कि हम करें तो करें क्या? बट डोंट वरी, मैं आपको कुछ चैनल आइडियाज भी बताने वाला हूँ। सो लेट्स स्टार्ट। तो फर्स्ट चैनल है ट्यूटोरियल काइंड वीडियोस। इसमें आप गेम्स के ट्यूटोरियल प्रोवाइड कर सकते हो, जो कि काफी ज्यादा लोगों को जरूरत होती है, इस टाइप की वीडियोस भी देखते हैं। तो सेकंड चैनल इज गेम्स रिव्यू। देखो आए दिन न्यू गेम्स मार्केट में लॉन्च होते रहते हैं और आप इन पर भी वीडियोस बना सकते हो। लाइक आज ये गेम्स लॉन्च हुआ, ये पबजी से बेटर है या फ्री फायर से बेटर है, कुछ इस तरह से। और आप प्रोटेक्ट और गेम टेक का भी चैनल चेक कर सकते हो कि वो किस तरह से गेम्स रिव्यू करते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। द थर्ड चैनल इज गेम्स एनालाइज। इसमें आपको गेम्स को कैसा लगा, अच्छा है या नहीं, तुम खेल सकते हो या नहीं, ये सब बातें बतानी होती हैं, तो ये चैनल भी बना सकते हो। द फोर्थ चैनल इज गेम्स न्यूज। गेम्स रिव्यू एंड गेम्स न्यूज सेम ही है, इसलिए हम इस टॉपिक पर ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। जैसे गेम्स रिव्यू करने होते हैं वैसे ही गेम्स न्यूज बनाते हैं। चलो मैंने चैनल आइडियाज को तो बता दिया, अब इसके लिए टॉपिक्स कहाँ से लाओगे? यही तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। देखो दोस्त, ये AI का जमाना है और अगर आप इसके बारे में खबर नहीं रखोगे तो शायद ही आप कुछ कर पाओ, क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग बहुत बड़ी कम्युनिटी बन चुकी है। और आप किसी भी फील्ड में काम कर रहे हो, चाहे वो एजुकेशन से रिलेटेड हो, एंटरटेनमेंट हो, कुछ भी, आपको हर एक में अपडेटेड रहना बहुत जरूरी है। लाइक गूगल, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब पर, इन पर आए दिन कुछ ना कुछ अपडेटेड होते रहते हैं आपके टॉपिक से रिलेटेड। बात करें गेमिंग की तो कुछ ना कुछ नया आता रहता है। लाइक फ्री फायर में नई गन्स आई, कोई नया अपडेट आया, तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो अपडेट होते रहते हैं और आप इन पर भी वीडियोस बना सकते हो। द नेक्स्ट टॉपिक इज अपलोड वीकली गेमिंग वीडियोस। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हर दिन कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने टॉपिक से रिलेटेड। थोड़ी बहुत स्क्रिप्ट लिखी, एडिटिंग करी और यूट्यूब पर अपलोड कर दी, ये ख्याल से कि मैं ज्यादा वीडियोस अपलोड करूंगा तो यूट्यूब ज्यादा रिकमेंड करेगा। बट ऐसा नहीं है। अगर आप वीक में 1 या 7 भी वीडियोस डालोगे तो यूट्यूब का सिस्टम सेम टाइम में सेम वीडियोस ही रिकमेंड करेगा। तो ये थॉट अपने दिमाग से निकाल दें कि मैं ज्यादा वीडियोस अपलोड करूंगा तो शायद मेरे वीडियो ज्यादा शो होंगे, ऐसा नहीं है। और एक और मेन बात कि आप जल्दी वीडियोस अपलोड करोगे तो कई बार आप ज्यादा बर्नआउट फील करने लगोगे और आपकी जो एक्साइटमेंट और जो मोटिवेशनल है वो डाउन होने लगेगा। और अगर आप हफ्ते में 1 वीडियोस भी अपलोड करोगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि वीडियो डाल रहे हो या नहीं। आप एक हफ्ते में टॉपिक से रिलेटेड कंटेंट बना सकते हो, उसको प्रॉपर रिसर्च कर सकते हो और एक अच्छी स्क्रिप्ट लेके, एक अच्छी एडिटिंग करके हफ्ते में एक अच्छा खासा वीडियोस भी अपलोड कर सकते हो। एंड आई ऑल्सो मेक श्योर कि आप जब वीडियोस बनाने जा रहे हो उससे पहले ही वीडियो का टाइटल और थंबनेल दोनों ही सिलेक्ट करके रखा होगा। आपको पता है कि आप कौन सा टाइटल और कौन सा थंबनेल देने वाले हो अपनी वीडियो में। इससे आप वीडियो में और एक्यूरेट बन जाते हो और पूरे वीडियो में आप इस टॉपिक से बाहर जा ही नहीं सकते। एक प्रॉपर रिसर्च करके एक प्रॉपर वीडियो रेडी करते हो।
तो आई होप दिस वीडियो हेल्प अ लॉट। आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आपको प्रॉपर रिसर्च हाउ टू फाइंड द टॉपिक एंड हाउ टू एडिट गेमिंग वीडियो पर वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।